दोनों हाथ और पैर से विकलांग ये बंदा सहित आर्यन भैया से मिलने कल रात का आया हुआ। कहाँ से आए हो भाई? बिहार से कल रात को आई, अभी तक आर्यन भैया नहीं मिला। कल रात से आए हो, अभी तक मिले नहीं आर्यन भाई? अभी तक नहीं मिला है। अच्छा ठीक है, हम लोग भी मिल रहे हैं, बिहार से हम लोग भी आए हैं। हम भी बिहार से हैं। हम लोग बिहार गोपालगंज से हैं। देखिए आते हैं तो मुलाकात होगा। मुलाकात होगा, जरूर होगा। आर्यन भैया जब बोल दिया तो मुलाकात जरूर होगा। इतनी उम्मीद है इस बंदे के अंदर, देखते हैं मुलाकात होता है या नहीं।